आपको जान कर के बड़ा खुशी होगी कि ये जो पौधा दिखाई दे रहा है ये सर्दी खांसी जुखाम बुखार और अधिक जो शरीर में बदन दर्द होता है उसके लिए रामबाण इलाज है। इसका नाम है सेहूड़। तो आप इसका पत्ती का प्रयोग करके आप इसको उबाल करके पीजिए। देखिए आपके जो है कि बहुत पुराने से पुराने सर्दी जुखाम खांसी बुखार और जो है कि बदन दर्द को ठीक कर देगा। धन्यवाद।